जब 16 के तब चढ़ा सौख बदमाशी माँ, कट्टा के फायरिंग कलकत्ता और खबर फैल गए झांसी माँ। उम्र रही जब 16 के तब चढ़ा सौख बदमाशी माँ, कट्टा के फायरिंग कलकत्ता और खबर फैल गए झांसी माँ। शूटर को सीधा ठोक दिए तब हाई कोर्ट से मेरे लिए इनकाउंटर का ऑर्डर हो गया। शाका जेल के अंदर बैठा, शाका जेल के अंदर बैठा, बाहर मर्डर हो गया। शाका जेल के अंदर बैठा, बाहर मर्डर हो गया।